ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦੈਨਿਕ ਸਿਆ ਟੀਵੀ। ਇਹ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਮਾਣ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਤੀਰਥ ਯਾਤਰਾ ਤੇ ਭੇਜਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਮਨ ਨੂੰ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕੋਈ ਡਿਊਟੀ ਲਾਈ ਸੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਇਹ ਬਲ ਤੁਸੀਂ ਬਖਸ਼ਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਨਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਸਦਾ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੀਰਥ ਯਾਤਰਾ ਸਕੀਮ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਸਾਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਸ ਤਹਿਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਚ ਸੁਭਾਇਮਾਨ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤੀਰਥ ਅਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਮੁਫ਼ਤ ਸਫ਼ਰ ਰਾਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਧਾਰਮਿਕ ਅਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਲਈ PRTC ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਦੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸ੍ਰੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ, ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ, ਵਾਰਾਣਸੀ, ਮਥੁਰਾ, ਵਰਿੰਦਾਵਨ, ਅਜਮੇਰ ਸ਼ਰੀਫ ਤੱਕ ਦੀ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਰਾਹੀਂ ਯਾਤਰਾ ਕਰਵਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ, ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ, ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ, ਮਾਤਾ ਚਿੰਤਪੁਰਨੀ, ਮਾਤਾ ਨੈਣਾ ਦੇਵੀ, ਮਾਤਾ ਵੈਸ਼ਨੋ ਦੇਵੀ, ਸਾਲਾਸਰ, ਬਾਲਾ ਜੀ ਧਾਮ, ਖਾਟੂ ਸ਼ਾਮ ਧਾਮ, ਮਾਤਾ ਜਵਾਲਾ ਜੀ ਤੱਕ ਬੱਸਾਂ ਰਾਹੀਂ ਮੁਫ਼ਤ ਸਫ਼ਰ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੱਕ 33,500 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਨੇ ਇਸ ਯੋਜਨਾ ਦਾ ਲਾਭ ਲਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਸਕੀਮ ਤਹਿਤ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਤੀਰਥ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਖਰਚੇ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਦੂਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੰਦੀਪ ਸ਼ਰਮਾ। ਸੋ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗਾਰਮੈਂਟ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਫੋਕਲ ਪੁਆਇੰਟ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਸੀ ਤਕਰੀਬਨ ਅੱਜ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਕਾਰਨ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਕਈਆਂ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰ ਹੈਗੇ ਕਾਫੀ ਸਾਲੋਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈਆਂ ਨੂੰ 3-3 ਮਹੀਨੇ ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ 2% ਕਟੌਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਤਨਖਾਹ ਕਟੌਤੀ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮਾਲਕ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਪੈਸੇ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਹਜੇ ਤੱਕ ਪੈਸੇ ਤੇ ਨਹੀਂ। ਉਹਦਾ ਤਿਹਾੜਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਆ ਕੇ ਲੜੇ ਲੇਬਰ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਜ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਾਂਗੇ, ਕਟੌਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਕਾਰਨ ਜਾਣਦੇ ਤਾਂ ਕਾਰਨ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਮਾਲਕ ਦੇ ਇਸ ਰਵੱਈਏ ਤੋਂ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਇਹ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਫੈਕਟਰੀ ਸਾਡਾ ਐਲਪ੍ਰੋਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈ ਫੋਕਲ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਤਮਾਮ ਉਹ ਕਰਮਚਾਰੀ ਹੈ ਅੱਜ ਉਹ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠ ਗਏ ਆ। ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਮੰਗਾਂ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਹੈ ਧਰਨਾ, ਕਿਉਂ ਲਗਾਉਣਾ ਪੈ ਗਿਆ? ਕੋਈ ਲੇਬਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ। ਕਿਆ ਨਾਮ ਆਪਣਾ ਜੀ? ਸਰ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਿਤੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਕੌਣ ਸੀ ਫੈਕਟਰੀ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ? ਮੈਂ ਅਲਪਰੋਜ਼ ਔਰ ਆਈਟੈਕਸ ਕੰਬਾਈਨ ਫੈਕਟਰੀ ਹੈ, ਉਸ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ। ਕਿਆ ਮਸਲਾ ਗਿਆ ਹੈ? ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੈ ਸਰ, ਯਹਾਂ ਪੇ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, 3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, 4 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, ਸਭ ਕਟੌਤੀ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਪੈਸੇ ਕਟੌਤੀ? ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਨਕੋ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਹਮੇ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਮਜ਼ਦੂਰੋਂ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਇਨਕੋ ਪਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਤਾ ਇਨਕਾ ਕਹਿਣੇ ਕਾ ਮਤਲਬ ਹਮੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪ ਬਤਾ ਦਿਓ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਤਾ ਦਿਓ ਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕੰਪਨੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਜਾਂ ਹਮੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਦਿਓ। ਹਿਸਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਕੇ, ਪੂਰਾ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਕੇ ਹਮੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਕੇ ਹਮੇ ਭੇਜ ਦਿਆ ਜਾਏ, ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਲੇਕਿਨ ਕੰਪਨੀ ਚਲਾ ਵੀ ਰਹੇ ਹੈ, ਅਭੀ ਇਨਕੋ ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਸੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਕੀ, ਨਏ ਨਏ ਬੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਂ। ਸਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹਮ ਲੋਕ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, 2-3 ਸਾਲ ਵਾਲੇ, ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਆਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਭਾਗ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿ 2% ਕਟੇਗਾ, 10 ਪੈਸਾ ਕਟੇਗਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਇਨਕਾ ਟੈਗ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਗੀ ਜਾਂ ਪਾਰਟੀ ਸੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਗੀ ਤੋ ਪੈਸਾ ਕਟੇਗਾ, ਤੋ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕੋਈ ਨਾ ਬੰਦਾ 2% ਪੈਸਾ ਕਟੇਗਾ ਜਾਂ 10% ਕਟੇਗਾ, ਉਹ ਕਿਸ ਬਾਅਦ ਪੈਸਾ ਕੱਟ ਬਤਾਇਆ? ਸਰ 2% ਇਹ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਭਰੇਗਾ, ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਗਲਤ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਉਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਭਰੇਗਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੋ 10% ਕਿਸ ਬਾਅਦ ਕੱਟ? ਸਰ ਸਭ ਉਸੀ ਮੇ, ਸਭ ਉਸੀ ਮੇ। ਤਾਂ ਕਭੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ? ਸਭ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ। ਬਾਹੂ ਸਰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮਿਲਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਾਹੂ ਕਿਸੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ। ਅਗਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਿਲ ਕੇ ਜਾਏ 5-7 ਆਦਮੀ ਤੋ ਬੋਲਤਾ ਤੁਮ ਯੂਨੀਅਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਗਰ ਜਾ ਕੇ ਬਾਤ ਕਰੇ ਕਿ ਸਰ ਪੈਸਾ ਦੇ ਦੋ, ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਅਭੀ ਅੱਜ ਪੇਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਫੈਕਟਰੀ ਕਾ ਔਰ ਮਾਲਕ ਕਾ ਨਾਮ ਕਿਆ? ਸਰ ਫੈਕਟਰੀ ਕਾ ਨਾਮ ਐਰੀਟੈਕਸ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਅਲਪਰੋਜ਼ ਵੀ ਹੈ, ਦੋ ਫੈਕਟਰੀ ਕੰਬਾਈਨ ਹੈ। ਹਾਂ, ਮਾਲਕ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੁਸੰਗ ਜੀ। ਤੋ ਕਿੰਨੇ ਵਰਕਰ ਕੰਮ ਕਰਤੇ ਹੈ? ਸਰ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਫੈਕਟਰੀ ਮਿਲਾ ਕੇ 700-800 ਆਦਮੀ ਕਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਜੋ ਤਨਖਾਹ ਘਟਦੀ ਹੈ ਜਾਂ? ਸਰ ਇਸ ਫੈਕਟਰੀ ਕੇ ਸਾਰੇ 400-500 ਆਦਮੀ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਜੀ। ਔਰ PF ਕੀ ਵੀ ਬਾਤ ਵੀ ਆ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਸਭ ਕੱਚੇ ਮੇ ਹੈ। ਸਭ ਕੱਚੇ ਮੇ ਜੀ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਹੈ ਕੋਈ ਪੱਕੇ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਭ ਕੱਚੇ ਮੇ ਹੈ। ਆਪ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਕੱਚੇ, ਸਭ ਕੱਚੇ ਮੇ। ਸੋ ਕਟੌਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਆ ਕੇ ਅਗਰ ਮਾਲਕ ਕੋ ਇਸ ਦਾ ਗੱਲਬਾਤ ਪੁੱਛੀ ਜਾਂਦੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੇਬਰ ਦੇ ਪੈਸੇ ਕਿਉਂ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ, ਤਾਂ ਮਾਲਕ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕੋਈ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਰਮਚਾਰੀ ਲੋਕ ਹੈ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਹੱਕੀ ਮੰਗਾਂ ਵਾਸਤੇ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ।
क्या मांग मेन क्या सी, क्या मुश्किल क्या आ रही है? मुश्किल यही है कि इन लोगों का जो पेमेंट होता है हम लोगों का वर्करों का, तो इनकी कहना है कि हमारा फैक्ट्री लॉस में जा रहा है। तो एक तो रेगुलर इनका क्या है कि हर पेमेंट में हर ठेकेदार का, हर बंदे का जो प्रोडक्शन पर काम कर रहे हैं, सबका पेमेंट से 2% और पर पीस 10 पैसा, ये तो रेगुलर कटता ही कटता है। क्यों कटते क्यों हैं? ये बताते हैं कि हमारा पीछे लॉस हुआ है, उसको हम कवर कर रहे हैं। तो ये आश्वासन दिया गया था कि जैसे ये ख़त्म होगा लॉस, हम ये सब चीज़ें बंद कर देंगे। तो अभी तक जब से ये फैक्ट्री चल रही है, दोनों फैक्ट्रियाँ, तब देर की बात आ रही है, ये 4-5 साल तो हो गए ये रेगुलर, तभी पैसे काट रहे हैं, तभी से काटे जा रहे, कोई उसका हिसाब किताब नहीं हो रहा। जब हमारे जनरल मैनेजर जा रहे हिसाब के लिए कि हमें बताया जाए कि अब तक आपका कितना लॉस हुआ, कवर हुआ कि नहीं हुआ, हमारा उसका हिसाब चाहिए, क्योंकि ये रेगुलर कटे जा रहे हैं। इनके कटने के बावजूद इनके अंदर से कुछ और भी डेबिट पड़ते हैं कि हमारा ये माल हमारा कम हो गया, ये हमारा वापस आ गया, ये हमारा माल टाइम से नहीं जा पाया, ये हमारे डेबिट पड़ गए। ये जो 2% और 10 पैसा पर पीस जो कटता है रेगुलर, इसके अलावा ये और भी डेबिट डालते हैं। तो मिला जुला के अगर हमारा 100 रुपया काम है तो ये 40 रुपया काट के 60 रुपये देते हैं, एवरेज ऑन एवरेज यही चलता है यहाँ। तो अभी तक आश्वासन यही दिया गया था कि अब ये ख़त्म हो जाएगा तो हम इसको बंद कर देंगे, उसके बाद ना कोई दिवाली में डिविडेंड, ना कोई बोनस, कोई ना फंड, पीएफ तो कटता ही नहीं है, क्योंकि पीएफ का जो रूल है वो ये लोग फॉलो नहीं करते हैं। अच्छा। पीएफ का रूल है कि हमारा अगर 9% के में मंदिर कच्चे में हो, जी सब कच्चे पर ही है। पीएफ का रूल है जो कि हमारा 10% या 12% जो पीएफ का कटता है, तो एम्प्लॉय का 12% कटना चाहिए और एम्प्लॉयर का भी 12% होना चाहिए, दोनों मिलकर जाना चाहिए। तो ये बोलते हैं ऐसा नहीं है, आपका जो 12% कटेगा प्लस और आपका 12% कट जाएगा, और ये लालच दिया जाता कि आपको इंटरेस्ट मिलेगा, आपको ये इंश्योरेंस मिलेगा, जो पीएफ का इंटरेस्ट होता है, तो वो तो गवर्नमेंट का है, वो तो पीएफ का नियम है, लेकिन जो एम्प्लॉयर को देना चाहिए 50% वो ये लोग नहीं देते, इस कारण कोई पीएफ नहीं कटवाता है। कुछ ऐसे वर्कर भी जिनको तो घा भी मिली नहीं। हाँ ऐसी भी है, तनख्वाह लेट से मिलता है, इनके पास जो एचआर है वो इनका रिजाइन करके चला गया था इस महीने, तो इस महीना 20-25 को पेमेंट हुई है, कोई बनाने वाला नहीं है, तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, बंदे को राशन का, पानी का, बिजली बिल, रूम भाड़ा, घर का खर्चा सबको देना रहता है, लेकिन ये आराम से बैठे रहते हैं, ये बना नहीं पाते, और बनाते भी है तो किसी का कुछ काट देते हैं। उसके बाद जो यहाँ पर नाइटें लगती है तो उसका नियम है कि रोटी का पैसा मिलना चाहिए, हर फैक्ट्रियों का मिलते हैं, गारमेंट्स भी जितने हौजरी फैक्ट्री है सब में मिलती है। तो ये शोषण किया जा रहा है आप लोग? जी ये कभी नहीं मिला है, बोला जाता कि आप लोग अपना खाओ और अपना लगाओ, मतलब दिन रात करके कैसे भी करके फैक्ट्री को काम दो। तो फैक्ट्री जब प्रॉफिट में जाती है तो कौन सा डिविडेंड बोनस देती है, तो फैक्ट्री जब आपका लॉस में गया तो आप क्यों काट रहे हैं, ये मुद्दा है हम लोगों का कि हमें कौन सा, फैक्ट्री इतनी तरक्की कर गई 4-5 सालों में। धरना लगाया, क्या लगता है अभी आप धरने से बात, बहू से मालक से बात हुई कि नहीं हुई? जी अभी हमारे जीएम सर गए हुए हैं, जनरल मैनेजर साहब, अभी अंदर देखिए बातचीत हो रहा है, अगर समाधान निकल जाता तो ठीक है, नहीं तो हम आगे जाएंगे और भी कोर्ट तक जाएंगे, हम अपना लेबर कोर्ट तक जाएंगे इस मुद्दा के। सो तो अंदाज थी कि अल प्रोस नाम की फैक्ट्री है, गारमेंट्स की फैक्ट्री है, फोकल पॉइंट जिते अच ये तमाम तकरीबन 300-400 जोड़े वर्कर है, मालकों के उपर एक आरोप लगाए जा रहा है कि वो इन्हों का तकरीबन काफ़ी 3-4 साल का शोषण करते आ रहे हैं, काम करवाते हैं लेकिन वो जड़े पैसे होंगे कटते, जो 2% कटते तो जो गारमेंट के समान बनता है और 10 पैसे पर पीस की वो कटौती करते इन की सैलरी विचों, तो कि जिसका इन्हों वर्कर जो वह मालिक हो या उन्हें अकाउंटेंट कोई हिसाब मंगे जाता भी पूछगिछ की जाती भी वो किस गल के पैसे कटते, तो इसका मालक तो वो अकाउंट वाले जरा इसका स्पष्ट जवाब नहीं देंगे, तो कहते आके फैक्ट्री घाटे चलन की गल आखी जाए, फैक्ट्री घाटे चलती तो वह खामियाजा इन्हों वर्करों भुगतना पै रहा, तो तमाम ये फैक्ट्री के कर्मचारी है जो दिन रात मेहनत करते, तो अच सड़कों के उपर धरने लगा के बैठ के है, तो गल आखी भी जब तक मंगा नहीं मनी जाती साढ़े उन्होंने हड़े कटौती पैसे फंड वापस नहीं मिले तद तक ये धरना जारी रहेगा, कोशिश करते अंदर के मालक ना भी इस बाबत गल कर, आओ गलबात करते जे फैक्ट्री जे वर्कर से उन्होंने जो मेन बंदे से गलबात मालकों की हुई है, मैनेजर ना गल की हुई है, उस तो बाद सिटा की निकला गलबात करते क्या हुआ था अंदर जब बात हुई मालकों से, जब धरने वाला क्या मांगे, मानेगी कि नहीं मानी, कैसा देखते हो? सर मालिक से बात तो हुआ, देखिए मुद्दा यहाँ से उठता है इसका कि हम लोग यहाँ पर 6 साल से काम कर रहे हैं सर, हमारे बंदों का जो है जितने भी हमारे वर्कर हमारे साथ काम करते हैं उनका मालिक जो है 2% प्रति महीना जो है जितनी सैलरी बनती है उसका डेबिट काटता है, 10 पैसे पर पीस के हिसाब से अलग से डेबिट काटता है, संडे भी लगवा करके बंदों को उसका भी पैसा नहीं दिया जाता है, ओवर टाइम नहीं देते हैं, रोटी का पैसा बनता है रोटी का भी पैसा नहीं देते हैं,
ठीक है, अब मालिक हमारे बोलते हैं कि हम लोग साथ में अच्छा खाना खाएंगे और साथ में बुरा खाना खाएंगे, लेकिन 6 साल में मालिक हमारा अच्छा खाना ही खाया, वर्करों को कभी भी कोई सुविधा नाम की जो चीज़ है वो इन्होंने नहीं दिया। आज जो इनसे बात हुई है इस पर सहमति बनी है कि जितने भी हमारे पैसे कटे हुए हैं पुराने वो पैसे सारे वापस करेंगे, इनके जितने भी काम अधूरे हैं हम लोग पूरा करेंगे उसके बाद। ये माला जी बात सहमति जताई उन्होंने भी, हम जो पैसे बनते हैं वर्करों के जितने भी वर्कर, चाहे 200-300 पैसे वापस करेंगे आज जी। सर मालिक तो हर बार यही बोलता है कि हम वापस कर देंगे, ये आश्वासन है, ये बोल कर दिया गया, लिख कर दिया गया आश्वासन सर कोई लिखित में नहीं हुआ है। लिखित नहीं हुआ है, कैसे देखते हो इसको सर? कैसे देखना, अभी भी सस्पेंस बना हुआ है क्योंकि ये 6 साल से ऐसा बोलते आ रहे हैं, अभी तक नहीं मिला तो क्या विश्वास नहीं है सर? विश्वास नहीं है जब तक हो रहा है सर, जब तक पैसे अकाउंट में बंदों के नहीं आ जाते हैं तब तक कोई विश्वास नहीं है, कोई भी इनके ऊपर यकीन नहीं है। शोषण हो रहा है, एकदम शोषण हो रहा है सर। सारे बंदे देखिए आज 8 दिन से बंदे खाना बिना खाए हुए रोड पर घूम रहे हैं, मालिक ने जबरदस्ती हाथ पकड़ करके सर बंदों को बाहर निकाला है। जब कभी आपने पूछा 2% काटा गया 10% इस बात 10 पैसे काटते हो तो कभी जवाब पूर्व पर नहीं दे दिया? इसका जवाब सर ये देते हैं कि आपका जो काटा जाता है दिवाली में आपको बोनस के रूप में दिया जाएगा। दिवाली मिला? आज तक नहीं मिला सर, हमारे पैसे से ही हमको गिफ्ट देते हैं ये। अच्छा, हमारे पैसे की सैलरी काटते हैं उसी से गिफ्ट देते हैं बंदों को। अच्छा। अब कहते हैं कि ये तुम्हारी जो है तुम्हारा गिफ्ट है, ये आश्वासन बोनस नहीं देते? अभी तक नहीं मिला सर, 6 साल में कभी भी कोई बोनस नहीं मिला, कोई पैसा नहीं मिला। सारे बंदे जितने भी हैं यहाँ पर वर्कर सब बेहाल हैं सर। वर्कर के साथ आप वहाँ पर मालिक से बात हुई है, आपके साथ जनरल मैनेजर फैक्ट्री के भी थी, क्या सहमति को आप यकीनी मानते हो नहीं मानते अभी तक? सर कोई यकीन नहीं है, मैं बोल तो रहा हूँ बार बार कि जब तक हमारे बंदों को पैसा नहीं आ जाता है सर कोई विश्वास नहीं है, क्योंकि 6 साल से हम लोग सर इस चीज़ को देख रहे हैं, एक बार तो देखे नहीं, आज आपको 6 साल से हम वेट कर रहे हैं कि हमारा दिवाली में आ जाएगा, चलो हमारा ही कट रहा है, PF नहीं काटते हो, चलो ये काट रहे हो, हमारा इकट्ठा हो जाएगा, हम अपने घर परिवार को देखेंगे, लेकिन 6 साल में आज तक नहीं वापस हुआ सर। जब तक हमारा पैसा नहीं आ जाता है सर तब तक कोई इनके ऊपर विश्वास नहीं है, इतनी पब्लिक खड़ी है कोई भी विश्वास नहीं करेगा सर। सो फैक्ट्री के CEO मेरा मौजूदा गलबात कर दे क्योंकि जी फैक्ट्री के वर्कर ने धरना लगाया सी, फैक्ट्री मालकों से एक उन्होंने वर्करों वालों आरोप लगाए गए भी उन्होंने जी तनखा दे 2% की डिडक्शन करते, इस ही 10% और 10 पैसे पर पीस से वो कटौती करते हैं। कहते कहते आके इस सारे मामले जिते वर्कर ने धरना लगाया सी, इस सारे मामले जिते स्थानक पुलिस पहुंची है तो मामले में शांत किया, लेकिन कहते कहते आके वर्कर हजे भी रोस के विच अपनी हक्की मंगा लई धरने पर बैठे, तो इस सारे बाबत की मसल मामला सी, आखिर वर्करां नूं धरना लगाउण दी की नौबत आ गई? तो गलबात करदे फैक्ट्री दे CEO ना, नमस्कार, की नाम मैडम जी? सुशांत। मैडम जी किसा दिखो आज वर्करां ने अज नौबत आ गई, वो फैक्ट्री के बाहर धरने पर लग गए हैं, तकरीबन 200 उपर बंदा साढ़े बाहर फैक्ट्री धरना है, आखिर की मंगा सी? लड़ते आरोप लगाए फैक्ट्री के उपर वर्करां वल्लों भी, एक तो उन्होंने सैलरी 2% कटौती करते हो, इस नाल ही 10 पैसे जो गारमेंट्स साढ़े बनते 10 पैसे प्रति तुसी पीस लो उन्होंने कटते हो, की रीज़न है आखिरकार सैलरी नहीं वर्कर मिली, की रीज़न है? कोई भी इस तरीके की कटौती जिहड़ी है कीती नहीं जाती, जिहड़ा रियल रीज़न है एक क्रिएटेड मुद्दा हैगा, दो गुट अंदर बन चुके सीगे, एक क्वालिटी देखदा सीगा एक प्रोडक्शन देखदे सी, वो दो गुट बनन करके मैनेजमेंट ने क्वालिटी टीम का साथ दिता बिकॉज दे वर राइट ऑन सर्टन इशूज़, कुछ टाइम तो ये चीज़ा चल रही सीगियाँ, प्रोडक्शन टीम नू ये चीज़ कि भई सानू ये पर्टिकुलर दूसरे मैनेजर दे अकॉर्डिंग चलना पै रहा है, वो हजम नहीं हो रहा सीगा, इस करके उन्होंने ये चीज़ क्रिएट की है, अदरवाइज इस तरीके का 9 साल तो यूनिट चल रहे है, एबसोल्यूटली कोई दिक्कत नहीं, पूरी तरक्की भी करी है, लेबर करके ही करी है, लेबर बहुत सही कम कर रही है, कोई सानू इस एबसोल्यूटली कोई इशू इस तरीके का नहीं, चंद लोग जिन्होंने ये क्रिएट कराया उन्होंने रीज़न यही सी भी उन्हों की इंडिविजुअल जी असी कह सकते हैं आपस क्वालिटी टीम नाल दूसरे मैनेजर्स नाल प्रॉब्लम हुई, उन्होंने रिटर्न विच तो नहीं बट सानू एक कहा गया भी जे ए टीम कम करनगियां तो असी लोग वॉकआउट करेंगे, गुटबंदी बन गई अंदर फैक्ट्री अंदर, इसका क्या हो रहा? हाँ उन्होंने अपनी वॉकआउट कर लिया कि भाई असी हूँ बाकी सारिया चीज़ा एवरीबडी हैज़ गॉटन मनी इन देयर बैंक अकाउंट्स ऑलवेज, सारे नू पैसे हमेशा बैंक मिले, कोई इदा नहीं हुंदा भी पैसे कटा लेंदा, इन्नी देर काम नहीं करते कोई भी, अज तक कदे ये चीज़ नहीं हुई इन आवर कंप्लीट हिस्ट्री, जे इदा दे मुद्दे हुंदे है तो देर आर एन नंबर ऑफ ऑर्गनाइजेशन उन्होंने कोले जांदे है ते वो असी उन्हें रिजोल्व कर दे, साडे कोल कोई चीज़ आती है इस तरीके की, इस तरीके का कोई भी चीज़ नहीं है, जो 10 पैसे वोट एवर दे से जो ये काम साढ़े तो लेंदे है जो टर्म्स से लेंदे है वो टर्म्स नाल ही पेमेंट होंगी है, दैट इज़ एबसोल्यूटली, वो सन अज
क्योंकि मुद्दा कुछ होर है वो कह नहीं सकते थानू या सानू कि यह बंदा कटो मुद्दा वो एक टीम चाहते हैं भी निकले जी दूसरी टीम जी जी नवी टीम है जो विच लुक्स एट दी अदर थिंग्स जिन्हों तो इन्हों प्रॉब्लम हो रही है तो वो टीम के नाल बन नहीं रही तो ये चाहते भी और वी विल वर्क और दैट टीम विल वर्क अगर किसी से सैलरी पेंडिंग पई है तो उसी वो क्लियर कर एब्सोल्युटली आई मीन इन इफ एनीबॉडी वांट्स क्लियर क्लियरेंस हैपेंस ऑन 30th एनीबॉडी वांट्स देयर सैलरी किसी को जो चाहिए जिनको हम फ्री भी कर रहे हैं जो हम सहरसा काम नहीं कर रहे दे आर फ्री टू टेक देयर सैलरी एनी टाइम देयर इज एब्सोल्युटली दिस इज अ कैश रिच कंपनी देयर इज नो प्रॉब्लम एब्सोल्युटली मैनिपुलेट प्रोटेस्ट कीता इट इज अ मैनिपुलेटेड प्रोटेस्ट 100% इट इज अ मैनिपुलेटेड प्रोसेस और इन आई मीन दे हैव साइंड कि उनको क्या करना है दैट इज विद अस और हमने और उनमें जो भी एग्रीमेंट हुआ वो साइन हो गया सो दस दें कि आज जड़ा फोकल पॉइंट की फैक्ट्री गारमेंट बनाने वाली फैक्ट्री बाहर जड़े तमाम जड़े वर्करों वालों फैक्ट्री मालक के आरोप लगे भी उन्होंने सैलरी के जी कटौती की जाती है इस ही जी गारमेंट्स बनती 10 पैसे कटौती की जाती कहीं कहीं आके धरना लगया समूह जोड़े वर्कर से तो कहीं आके जदों असी मालकान गलबात की तो वर्षन लेता तो गलबात सीधे सामने स्पष्ट आती है कि कुछ वर्कर जोड़े हाउस की यूनिट काम करते थे तो नवे वर्कर रखे से तो आपस के गुटबंदी सामने आई है तो जोड़े पुराने वर्कर है नवे वर्कर वो देख नहीं सकते क्योंकि कुछ क्वालिटी देखने सामने आई है भी जी प्रोडक्शन जी चलती सी प्रोडक्शन बढ़ती है तो जोड़े पुराने वर्कर से उसको देख चल नहीं सके तो इस करके इस सारे मामले में एक नव रूप सामने देख आया भी ये मैन्यूपुलेट किया गया धरना से तो कुछ वर्कर वालों इस सारे वर्कर थोड़ा वर्ग ला के इस धरना लगाया गया तो गल की जाती है वर्कर की जी पेंडिंग पेंडेंसी से तो मालक वालों सामने गल की भी जी पेंडेंसी है बकायदा उन्होंने टाइम पर 30 तो जी बन तरीक बनती बकायदा क्लीयर करा अगर किसी रही उस बाद नैक्सट असं क्लीयर करा तो कि आके इस सारे धरने के कामरेड की मुख्य भूमिका भी सामने आई है लेकिन वर्कर कहें कि साडा कामरेड गल की भी साडा समझौता हो गया लेकिन रिटर्न समझौता होया नहीं आखिर वर्कर कहें आप सू रिटर्न समझौता सामने नहीं आता असी धरना लगा के रखा खैर मालकों वालों एक गल स्पष्ट की गई भी असी बकायदा जी पेंडेंसी असी क्लीयर कर देंगे तो जे वर्कर असी नहीं रखना चाहते असी बकायदा उन्होंने नोटिस देवे या दे चुके हैं खैर ये तो समा दसूगा जोड़े फैक्ट्री वर्कर का कत धरना लगाएंगे या वापस फैक्ट्री काम करने को राजी होंगे कैमरामैन बॉबी लाल संदीप शर्मा डेनिशा टीवी लुधियाना देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें दैनिक सवेरा टीवी यूट्यूब फेसबुक इंस्टाग्राम एक्स और व्हाट्सएप चैनल पर